we got in a fight. Fight? And one of the guys I was with broke his nose, so that was not great. What, like fight with the locals? Yeah, so me and a friend who is also a girl were walking, and these guys from Vietnam were just like harassing us and annoying us all the time. And then our friends, our guy friends who we were with, were. हाँ जी, तो नमस्कार गाइस, मैं आपका दोस्त होस्ट और नरेश बंजारा स्वागत करता हूँ आपका मेरे एक नए ब्लॉग में। और इस वक्त भी मैं उबुद में हूँ। गाइस आप कह रहे होंगे कि कैसे ब्लॉग स्टार्ट कर देता है, मुँह भी नहीं धोता, नहाता भी नहीं है कुछ भी। तो भाई इसलिए नहीं नहा रहा क्योंकि आज आप लोगों को लेके जा रहा हूँ वाटरफॉल। सोचा वाटरफॉल में ही नहाऊंगा, और उससे पहले एक बार बार्बर शॉप भी जाना है ताकि थोड़ी सी ट्रिमिंग वगैरह करवा पाऊँ। हेलो हेलो, आई एम गुड। तो भाई ये लोकल्स हैं जो हमारे हॉस्टल के पास रहते हैं। तो बस एक बार आज बाहर चलते हैं। आज स्पेशल वाटरफॉल जा रहा हूँ, सीक्रेट वाटरफॉल्स उबुद के। हेलो। और स्कूटर भी एक्सटेंड करवाना है, काफ़ी सारे काम करने हैं आज। कहीं तो स्कूटर तो एक्सटेंड करवा लिया एक और दिन के लिए। और आज मैं अकेला नहीं हूँ, आज हमारे साथ हैं भाई ये from Ecuador. And his name is Israel. Israel. तो आज ये हमारे साथ हैं, हम लोग जाएंगे वाटरफॉल्स। पहले बार्बर शॉप पर चलते हैं। हेलो हेलो ब्रदर। गैस मिल गई है बार्बर शॉप, तो इधर आए हैं। आई वांट टू गेट बियर्ड 50 50 is very much. 50 is very much for the beard only. Beard, yeah, 50,000. 25? How much? In menu 50. You show me the menu? Yeah. Yeah. 50. What? Is in menu me boss. No. Okay, I pay you 30. Okay? Eh? I pay you 30. I'm sorry, brother. You have to do discount. Yeah. You have to do discount. Vlogger, I'm gonna popular this shop. 30, okay? 20, no. 30, 30. I'm sorry, brother. 30. Yeah. 40? Oh, I'm sorry, brother. Okay. 50. भाई नहीं होती बार्गेन में कहीं कहीं जगह तो। अब बार्बर बियर्ड करवा लेते हैं अच्छे से। जी तो भाई कट गई बियर्ड, ऐसा लग रहा है तुम्हारा भाई। देखो भाई बड़ी अच्छी काटी यार, बंदे ने 0.5 बोला था। कहीं से भी ऊपर ऊंच नीच है नहीं तो अपने वाले तो कर देते हैं। कभी ये लाइन ऐसे टेढ़ी हो जाती, कभी कुछ। बहुत अच्छी काटी, पैसे देते हुए दुख नहीं हो रहा बिल्कुल भी। थैंक यू सर, थैंक यू। नाउ लेट्स गो टू वाटरफॉल गाइस। Ready. डोंट यू फीलिंग हंग्री? लिटिल बिट। भाई तो आज तो ये सिर्फ दे दिया मैंने स्कूटर चलाने को, तो चला मैं कुछ से बैठ के वीडियो बनाऊंगा। तो देखो लोकल बाली की गलियों में भाई ऐसी गली है छोटी छोटी सी। तुम्हारा भाई पीछे बैठ के मजे ले रहा, बस अपना मैप देखने का काम है आज। भाई मैंने ही ले ली यार स्कूटी, इस पर चल नहीं रही थी इतने अच्छे से। तुम्हारा भाई चलाता तगड़ी कर। तो आ गए हैं सुबत वाटरफॉल, अब जा रहे हैं। इस वाटरफॉल का नाम है सुबत, इसकी एंट्रेंस है। हेलो, Yes, welcome to Subat waterfall. थैंक यू सर। Yeah. 40,000। ये भाई प्रॉपर वाटरफॉल, इसकी टिकट भी है। ब्रदर टिकट। थैंक यू। भाई यहाँ पे म्यूज़िक बजा रहे हैं, बहुत अच्छा म्यूज़िक बजा रहे हैं।
डोनेट करने में कोई दिक्कत नहीं है। ये था वाटरफॉल जैसा आपने देखा होगा। अब हम लोग अलविदा ले रहे हैं इस वाटरफॉल से। ये जो पीछे आप लड़की देख रहे हो ये भी अब हमारे साथ जुड़ गई है। हम लोग एक दूसरे वाटरफॉल पर जा रहे हैं, तो दूसरे वाटरफॉल लेके चलता हूँ आपको। मिलते हैं दूसरे वाटरफॉल पे। अब जा रहे हैं भाई शिवा स्टैचू देखने। सामने देखो कैसी एंट्रेंस पर गणेश जी की मूर्ति लगी हुई है। देख के दिल खुश हो जाता भाई। हम जाके एक बार दर्शन ले लें, फिर उसके बाद निकलेंगे दूसरे वाटरफॉल पे। ये दोनों भी दूसरे वाटरफॉल जा रहे थे, मैंने कहा रुक जाओ, पहले शिवा स्टैचू पे चलो, दर्शन लो, उसके बाद चलेंगे। भाई तो ये है अपना शिवा स्टैचू, यहाँ पे बाली में शिवा स्टैचू। मज़ा आ गया भाई देख के। सावन भी चल रहे हैं, दर्शन हो गए बाबा के। In Hinduism, like if you go to the temple or near the, so you cannot take your shoes or slippers. Okay. Yeah, the reason is because like we walk everywhere with them. It's just dirty. Yeah. Yeah. So that's the reason. What do you guys know something about Lord Shiva? I used to know because I had to learn it because I am a teacher, but I forgot all of it. So you have learned Hindu mythology? Yeah, but I forgot all of it. Okay, So please tell me again. He's the gods of gods. Ah. Yeah, like he's the biggest god in Hinduism. Like we have 30 million gods, so he's the biggest one in that. Yeah, and you see in the middle the third eye. Yeah. So like when it opens, so the whole world is gonna destroy. They believe like that in Hinduism. Okay. The world is going to, Destroy. and that is going to happen, or like? Yeah, that's gonna happen one day. So he is the destroyer also and the creator also. Yeah. तो भाई इनको बता रहा था हिंदुज़म के बारे में। क्रिएटर तो ब्रह्मा जी हैं, पर अब इनको कैसे बताऊं दूसरे भगवान के बारे में, तो यही है। चल रहे हैं गाइस वाटरफॉल, रास्ता ऐसा है। बाली पूरा घना जंगल है भाई, पूरा घना जंगल है, पूरा घना जंगल। Speak English, so she had to write it down. भाई तो पेट्रोल डलवाए हैं, दुकानों पे भी मिलता है पेट्रोल। ये पीछे दुकान है सुपर स्टोर, यहाँ पेट्रोल डाल रहे हैं। थैंक यू। Thank you. Where are you from? इंडिया। India. Oh, India. हेलो हेलो। भाई मेरे साथ हमेशा ऐसा होता है। अब यहाँ पूल के पास आ गया हूँ, बिल्कुल रुका नहीं जा रहा यार। अब मैं भी जा रहा हूँ अंदर, मैं भी जा रहा हूँ भाई अंदर। अब कपड़े चेंज करने दो। तो ये आप पीछे देख रहे हो वाटरफॉल। अब हम वाटरफॉल से इधर ऊपर ट्रैक करके जा रहे हैं। हम ट्रैक करके जा रहे हैं एक गांव में, एक इंडोनेशियन विलेज ऐसे ही एक्सप्लोर करने, क्योंकि जब हम स्कूटी से घूम रहे हैं ना, तो स्कूटी से घूमते हुए हम पूरा नहीं देख पा रहे जो रियलिटी है। तो अब पैदल चलेंगे, आधे घंटे की वॉक है, फिर अपने स्कूटर पर आएंगे। तो चलते हैं गाइस, दिखाता हूँ आपको कैसा इंडोनेशिया का गाँव। People are very happy if you speak a few words. Oh, and cat. तो गाइस ऐसा है कुछ इंडोनेशिया का गांव। ये आप देख रहे हो सारी सड़कें हैं भाई, बिल्कुल इतनी साफ सड़कें हैं। ये घर है इन लोगों के।
इस टाइप के घर हैं भाई बाहर से पूरे बाली में, मतलब मेनली उबुद में आपको ऐसे ही दिखेंगे। हेलो हेलो सर। फ्रेंडली नहीं है भाई वियतनाम की तरह, यहाँ के कुत्ते भी नहीं है इतना फ्रेंडली। Have you been to Vietnam? Yeah. In Vietnam, dogs are not friendly. It's a dog-eating country. True. Yes, they're very aggressive there. I agree. Where have you been in Vietnam? The north and the middle. Not the south. No, not the south. So have you done the Hai Giang Loop? Yes. Okay. Yes, it was very nice. I have not done the Hai Giang Loop, but from Hanoi to Ho Chi Minh, I have completed 1 month in Vietnam. Ho Chi Minh too, sorry? Yeah, Ho Chi Minh. Hanoi to Ho Chi Minh. I started from Ho Chi Hanoi. Minh is the south, right? Yeah, Ho Chi Minh. Oh, so you did in 1 month? Yeah. Oh, Jesus. Slowly, Yeah, slowly. I was there 1 month, but it felt like too much to do in a month. Yeah. To go all the way from north to south. I wanted to see every place very good. You have been to Hoi An? Yeah. Hoi An तो सभी जाते हैं guys. Hoi An सभी का favorite है mostly. Like every person I met who have been to Vietnam, they say like the Hoi An is the best part of the Vietnam they found. No. You didn't I found? thought the Hai Giang Loop was far. Hai Giang Loop? Yeah, it was the best. Hai By Giang. far. I'm gonna do the Hai Giang Loop next time. Oh, yeah, it's the best thing ever. But Hoi An is a very nice city, that's true. Hoi An, yes. Except for we got in a fight. Fight? And one of the guys I was with broke his nose, so that was not great. What, like fight with the locals? Yeah, so me and a friend who is also a girl were walking, and these guys from Vietnam were just like harassing us and annoying us all the time. And then our friends, our guy friends who we were with, were a little bit overprotective. Yeah. And then it was just like 4 against 2 Vietnamese people, which was fine. Yeah. It was not a fight, it was just like leave us alone, blah blah blah. Yeah. So we walked further, and then all of a sudden they came with scooters and like 10 friends. Oh my it was God. very scary. Yep. But we had a doctor with us, so he put the nose back, so it was fine. It was fine. तो भाई ऐसी भी फाइट हो जाती है, बता रही वियतनाम में फाइट हुई थी। Wasn't great. But like I didn't met like even a single bad person in Vietnam. Yeah, it happens sometimes, but yeah. Just those two. I mean, if you're a man, you wouldn't have known. It's just annoying if you're a girl and they like are touching you and stuff like that. तो ये तो भाई हर जगह ही होता है, खामखा इंडिया बदनाम कर रखा है। देख रहे हो वियतनाम में क्या बता रही है, ऐसा सीन है। But never 2 or 4 or 6. Oh, yeah. Because and then everything means something. I know if it's just 1, it's for ancestors, and then if it's 11, it's for like everything, and the ones in between I don't know. I don't remember. What you were telling about Mount Agu? So Mount Agung is the most holy place on Bali. I've been told by one guide, so might be misinformation, but and so every temple is directed towards Mount Okay, and where it is in Bali? like the north. Okay. Yep. Mount Agu. Mount Agung. माउंट अगून है गाइस, मोस्ट होली प्लेस बाली की, जैसे उन्होंने बताया। और सारे टेम्पल्स जो हैं बाली के वो उसकी तरफ डायरेक्शन में है, तो ये उन्होंने बताया। बट शी इज़ नॉट श्योर। तो बस यही है, बाकी आप लोग गूगल भी करके देख लेना। तो गाइस आ गए सारा सब कुछ करके, अब जा रहे हैं अपने हॉस्टल की तरफ। तो मिलता हूँ आपको हॉस्टल में, ठीक है? ये अपने स्कूटर्स, इन पर निकलते हैं। बाय, नाइस टू मीट यू। Nice to meet you too. Thanks for traveling. एंड व्हाट्स योर नेम अगेन? Sorry? What's your name again? Yannicka. यानिका। Yeah. जैसे अपने यहाँ होता है ना कोनिका या मोनिका, तो यानिका। Right. तो That's what I always say. It's like Monica with a Y. Yeah. That's the only way people can pronounce it. Yeah. हॉस्टल आ रहे हैं गाइस। हाँ जी, तो गाइस पहुंच गए अपने हॉस्टल, और आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आज की वीडियो पूरी वाटरफॉल्स के लिए डेडिकेटेड थी गाइस, और आने वाली वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो प्लीज़ अपना प्यार बनाए रखना, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए ऐसी नई नई रोमांचक वीडियो लाता रहेगा।